हेलो दोस्तों, तो हम लोग जा रहे हैं अभी चैतुरगढ़ अपने स्कूल फ्रेंड्स लोग के साथ। तो अभी हम लोग पहुँचे हैं पाली के पास। तो आप हम लोग पहुँच चुके हैं लाफा के आगे, और यहाँ का रास्ता बहुत ही मनमोहक और सौंदर्यपूर्ण है, जो कि चैतुरगढ़ के थोड़ा पहले है। और देख सकते हैं आप लोग अपना दोस्त आशीष और लोकेश भाई। और आगे मिलते हैं चलो सबसे। अब ये है सावन और शंकर शक्ति भाई, और ये है हमारा चैतुरगढ़ का 1 किलोमीटर बचा है। और ये अपने दोस्त लोग आ रहे हैं सब लोग बाइक से। और देख सकते हो कितना सुंदर है वातावरण यहाँ का। चलिए मिलते हैं तो चैतुरगढ़ में। बने रहिए वीडियो पे, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करेंगे। चैतुरगढ़ कश्मीर। इंजीनियर साहब आशीष जी, प्रबंधक साहू जी, और हमारे ठेकेदार मिस्त्री शक्ति जी, और हमारे लैब टेक्नीशियन टीचर जी आमोद सर। अब हमन की यात्रा शुरू होने वाला है। अब यहाँ से चढ़ना है, चलो। तो ये रहा चैतुरगढ़ का सबसे स्टार्टिंग पॉइंट पे अपने दोस्त लोग फ़ोटो शूट करा रहे हैं। और ये अपना है छोटा वाला झरना, चैतुरगढ़ में स्टार्टिंग में है। यहाँ का ऊपर सीन देख सकते हैं आप लोग, कितना अच्छा है। और अपने दोस्त लोग फ़ोटो खींच। पहला चढ़ाऊ पार हुई सभी, और ये अपन दोस्त मन के हालत ला देख सकते था आप मन। पहली चढ़ाऊ में मन के हालत ऐसे है, तो अभी छठवा चढ़ाऊ सातवां में का होई। बोल बो। ये जो रास्ता देखा था ना, थोड़ा शॉर्टकट है, लेकिन एकदम जान के जोखिम है। अब साहू जी हमारा चढ़ा थे, अब बताइए कि कैसा रास्ता है तेला। ये नीचे साइड के थोड़ा नज़ारा देख सका था, एकदम सब तरफ धुंधला ही धुंधला है। और ये अपने दोस्त लोग अभी आज थोड़ा धीरे धीरे जैसे कट कर छोटा वाला गुफा बोल सका था नीला। ये चढ़ाऊ के बारे में हमारे आशीष इंजीनियर सर बताइए कि चढ़ाऊ में चढ़ कैसे लगा थे। जिंदगी में कभी भी पीछे मत हटना, चढ़ो ठीक, चढ़ते जाओ। चलो। तो कैसे लगा थे आमोद जी, आप मन बता सका था चढ़ाऊ के बारे में कुछ दो शब्द। वापस जाना चाहता दोस्त, वापस जाना चाहता। चलिए ठीक। तो हेलो गाइस, तो ये मोर वही दोस्त है आशीष, जे मला चाय के बहाने चैतुरगढ़ ले आए भाई हो। मैं वही दोस्त हूँ जब बचपन में इन लोग को पेड़ में घर है करके वहाँ अंबिकापुर ले गया था साइकिल में। हाँ, यही है। आधा दूर चढ़े के बाद में दोस्त मन के हालत पूरा खराब हो चुके हैं। हमारे साहू जी देख सका था, चढ़ाऊ चढ़ के अभी पूरा थक गए, आराम कर। भैया चैतुरगढ़ ले आएगा। और सिनाथ भाई, तो कैसे लगा था चढ़ाऊ चढ़ के। अरे बहुत कष्टकारक है भैया। तो दोबारा आना चाहेंगे। बिल्कुल साहब, ये तो फर्स्ट बार है और आएंगे जरूर। हाँ। और ये धुंधला के बारे में क्या बोलना चाहेंगे, कैसा लग रहा है, कश्मीर जैसा लग रहा है कि नहीं। एकदम कश्मीर भी फैला भैया इसके सामने, एकदम मस्त। तो ये देखो दोस्तों, ऐसा लग रहा है कश्मीर वाला। आओ भैया, कतक दूर बचे था का वहाँ सीधे पहुँच गए हम लोग। यही इच्छा है बस। ये वाला मंदिर देखा था बस। हमारा आमोस दोस्त अब मोर दोस्त मन चढ़ा थे सिंह द्वार में, तो देख सकते हैं कैसे बने हैं। धुंधला की वजह से कोई खास नहीं दिखा थे, लेकिन बने तो एक नंबर के है दोस्त। सिंह द्वार में पहुंच चुके हैं हमारे अंगद भाई, जो कि शॉर्टकट एरिया अपनाते हुए चैतुरगढ़ के लास्ट एरिया में पहुंचने वाले हैं। चैतुरगढ़ का किला देख सकते हो, यहाँ से व्यूज देखने का बहुत ही शानदार जगह है। ये देखो धुंधला ही धुंधला, बादल ही बादल, गरम गरम भजिया, कुछ सामान प्रसाद, सब तो धुंधला ही धुंधला है यार। साहू जी कैसा लग रहा है सर तो आपको चैतुरगढ़ आके। अब हम तालाब साइड जात हन नहाए बर। सावन सर
आप मन छत्तीसगढ़ पहुंच गया था, कैसे लगा था पूरा चढ़ाई करके बताओ। तालाब, चतुरगढ़ के पहाड़ों पर तालाब के सीन और ये रहा धुंधला और ये रहा अपने दोस्त लोग फोटो शूट करते हुए। चतुरगढ़ छत्तीसगढ़, माँ महिषासुर मर्दिनी मंदिर, बोले तो छत्तीसगढ़ का कश्मीर। तो मोबाइल को अंदर ले जाने नहीं दे रहे थे, इसलिए माता का वीडियो नहीं बना पाया हूँ। अपन दोस्त लोग बैठे बैठे के लिए व्यवस्था अच्छा है। हेलो दोस्तों, तो कैसा लग रहा है चतुरगढ़ आके? एक नंबर। हमारे बॉस और सर अभी कहाँ जा सर? अभी हम कुछ बोलना चाहिए। जा रहे हैं गुफा जातन संगवारी हो। ये सुरेंद्र बताएगा। बता सुरेंद्र। हाँ, तो हम लोग अभी चतुरगढ़ का घूम लिए, बाकी अब शंकर गुफा जा रहे हैं, 2 किलोमीटर दूर है और आधे रास्ते पे पहुंच भी गए हैं। थोड़ी देर में पहुंचते हैं गुफा में, फिर लाइव आते हैं। बने रहिए वीडियो पे। चतुरगढ़ के शंकर गुफा जाए का रास्ता बहुत ही खतरनाक है भाई, और देख सका था आप मन। अपने दोस्त लोग शंकर गुफा चतुरगढ़ के रास्ते पे। ये शंकर गुफा का सामने वाला नज़ारा है, बहुत सुंदर। वहाँ पे नारियल वगैरह कुछ बिकते हुए। शंकर गुफा चतुरगढ़, यहाँ से 42 फुट अंदर जाना है, फिर दर्शन होगा शंकर भगवान का। शंकर भगवान की जय। चतुरगढ़ शंकर गुफा में हम लोग घुस चुके हैं और देखिए रास्ता कैसा है भाई। लोग इतना मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ, लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। ओम नमः शिवाय, जय शंकर भगवान। सावन दोस्त हमारे, जय शंकर भगवान। पड़ेगा भाई, रास्ता बहुत खतरनाक है भाई, देख ताक के जाइए। अपने दोस्त लोग इधर बैठे हैं शंकर गुफा के अंतर्गत, अंदर में का अंदर। ऐसे आना जीता है जी। थे तो शंकर गुफा चतुरगढ़ में आरती करते हुए फ्रेंड्स लोग। थैंक यू सो मच वॉचिंग फ्रेंड्स।